इंजन की ये आवाज़ खतरे की निशानी है। अपनी गाड़ी स्टार्ट करें और इंजन की आवाज़ को गौर से सुनें। अगर इंजन ज़्यादा हिल रहा है या आवाज़ कर रहा है तो मिसफायर का मसला हो सकता है। अब बोनट खोलें और चलते हुए इंजन को गौर से देखें। अगर इंजन गैर मामूली हिल रहा हो तो एक सिलेंडर सही काम नहीं कर रहा। अब इंजन बंद करें और इग्निशन कवाल के कनेक्शन चेक करें। अगर कोई कवाल ढीली या खराब हो तो वो सिलेंडर काम नहीं करेगा। आपको गाड़ी की स्पीड कम और फ्यूल का लेवल ज़्यादा महसूस होगा। इस मसले को वक्त पर ठीक करना इंजन को बड़े नुकसान से बचा सकता है। AB ऑटोटेक को फॉलो करें और अपनी गाड़ी को बड़े नुकसान से बचाएं।